guys, welcome back to the second vlog of Kolkata. So this is Kolkata vlog 2. I'm starting today and today is 26th of December. So kali hum log Shantiniketan se wapas aaye. I hope by now you all know. Agar aap mujhe Instagram mein follow kar rahe ho to aapko pata hi chal gaya hoga because I shared a lot of posts from Shantiniketan. So we visited Shantiniketan on 23rd and just came back yesterday. And if you are wondering ke what I'm doing in this heavy sweater and all, so let me tell you, Kolkata mein bahut hi zyada thand ho rakha hai and it's really really cold today and aaj to dhoop bhi nahi nikla tha. So you can imagine, so I am not taking any risk and mujhe bahut zyada thand lagta hai. So yes, I'm wrapped up in this sweater. So abhi hum log sare ready ho chuke hain. We are going to see a Bengali movie in South City Mall. So agar aap Kolkata mein rehte ho ya fir aap ek Bengali ho to aapko pata hi hoga, South City Mall is in South Kolkata. So, we are going to see the movie Professor Shonku. So Professor Shonku is a Bengali sci-fi movie. It's inspired by the character Professor Shonku, which is written by Satyajit Ray. So kind of excited for the movie. So today I am going to South City Mall and see what I am going to see there. I think I am going there after a year or so. Last year I went there and now I am going. So Christmas ke time mall kafi active ho jata hai. So let's see kya ho raha hai. And camera, I think I won't be able to carry, pata nahi, kyunki movie hall mein to camera leke nahi jane denge and I am not comfortable to leave my camera and go. So maybe I will mobile se shoot karungi. तो या अभी चलते हैं, देखते हैं क्या-क्या हो रहा है.
black coffee at the cardamom tea. Okay, thank you. So screen door is not open yet. हम लोग अभी wait कर रहे हैं यहाँ. Everybody is waiting and I think it will open in another 10 minutes or so. So I'm back from the movie, and as I told, the movie was really nice. If you are a Bengali, you must go and watch the movie. The original story is by Satyajit Ray, and this movie is inspired by that story. So if you are a Bengali, definitely go and watch Professor Shonku. And अभी बज रहा है अराउंड 10 o'clock, एंड प्लीज डोंट माइंड द मेस बिकॉज ऑब्वियसली आई एम ट्रैवलिंग एंड इधर उधर जा रही हूँ, इसीलिए यू आर सीइंग ऑल दिस क्लोथ्स एंड एवरीथिंग पाइल्ड अप यू नो एवरीवेयर. अगेन डे आफ्टर टुमारो आई एम ट्रैवलिंग समवेयर, बट दैट स्टोरी आई विल शेयर इन अ डिफरेंट ब्लॉग. सो अभी बज रहा है 10:30. वी जस्ट पैक्ड आवर डिनर ऑन द वे बैक होम, एंड अभी चेंज वेंज करके वही डिनर करेंगे. एंड आई गॉट 3 नेल कलर्स एंड 1 लिप कलर फ्रॉम कलर बर्ड, तो मैं वो आपको दिखा देती हूँ. ओके, सो आई गॉट 3 नेल कलर्स फ्रॉम कलर बर्ड एंड द कलेक्शन वॉज रियली नाइस. सो दिस वन इज 1 नेल कलर एंड द शेड इज सॉफ्ट पिंक 260, एंड दिस इज हाउ it appears. And this is the second one, whitish greenish kind of a shade number is 1111. The name is Gold Coast. This is how it looks. The third color is very pretty, it's called sand pink. The number is 214 and it's also from color bar, and this is how it looks. तो ये तीनों color मुझे बहुत ही अच्छा लगा, and they have you know a really nice collection of very subtle and you know soft kind of colors. So मुझे बहुत अच्छा लगा. मैं और भी कुछ लेना चाहती थी, but then I thought okay, तीन काफ़ी है. एंड कुछ डिस्काउंट चल रहा था उनका, यू नो इफ यू गेट सम 1200 रुपीज और समथिंग यू नो बिल अमाउंट, देन यू विल गेट सम 10% डिस्काउंट. ओके, द नेक्स्ट थिंग आई गॉट दिस लिप कलर, दिस इज ऑल्सो फ्रॉम कलर बर एंड इट्स फ्रॉम देयर सीनफुल मैटे कलेक्शन, एंड दिस इज हाउ इट लुक्स. लेट मी ओपन इट एंड शो यू. The shade is corset number 17. Let me show you how it looks. Yep. So it's kind of a neutral coral kind of a shade, and बहुत ही pretty color है. The price is 1200. And जो nail color मैंने आपको भी दिखाया था, each was 199. And discount ke baad I think that came down to 179. So that's all for now. To abhi main jaati hu and we'll have dinner.
जिन जिन को चाय के बारे में थोड़ा पता होगा उनको पता होगा कि देयर आर टू काइंड ऑफ टी नॉर्मली वी गेट. एक होता है दार्जिलिंग टी एंड द अनदर वन इज असम टी. तो दार्जिलिंग टी जो होता है उसको विदाउट मिल्क पीना होता है एंड कोलकाता इज फेमस फॉर हैविंग दार्जिलिंग टी. तो कोलकाता के जो लोग हैं जो बंगालीज हैं सारे दार्जिलिंग टी ज़्यादा पीते हैं एंड दिस इज माई फादर इन लॉ हाउ ही हैव हिज टी. मतलब थोड़ा सा एक स्पून ऑफ मिल्क ऐड करके उनका टी बनता है एंड या सो दिस इज हाउ आर डे स्टार्ट्स. तो कोलकाता में हम लोगों का टाइम ऐसे ही बीतता है. मॉर्निंग में अगर हम लोग घर में हैं तो वी जस्ट स्पेंड डूइंग नथिंग एंड किचन में यहाँ शुरू हो गया है मॉर्निंग रश. जो कुक है शी इज़ देयर एंड शी इज़ प्रिपेयरिंग लंच. तो लंच में बन रहा है गोभी का सब्जी एंड विदाउट फिश बंगाली लंच इज़ इनकम्प्लीट. तो फिश तो रहेगा ही रहेगा. तो लंच में आज बहुत कुछ बना था बट उनमें से भी जो बहुत ही स्पेशल है वो है फिश एंड लीफी वेजिटेबल्स. जो हम लोग नॉर्मली बेंगलोर में नहीं खाते हैं उतना ज़्यादा नहीं मिलता है फ्रेश. एंड ऑल्सो आलू पोस्तो भी बना था विच इज़ अ वेरी ट्रेडिशनल बंगाली फूड. पोस्तो इज नथिंग बट पॉपी सीड. एंड आज ब्रेकफास्ट में माँ बना रही है ग्रीन पीस की कचौड़ी जिसको बोलते हैं कड़ाई छुटी कचौड़ी इन बंगाली एंड दिस इज जस्ट माउथ वाटरिंग गाइस. आप लोगों को जरूर पता होगा ये कैसे बनता है एंड माय मदर इन लॉ इज जस्ट एन एक्सपर्ट इन दिस. सो जो ट्रेडिशनल बंगाली विंटर ब्रेकफास्ट या डिनर भी इसको कंसिडर किया जाता है समटाइम्स एंड वी जस्ट हैव इट विद दम आलू. सो अभी माँ बना रही थी एंड आई वॉज जस्ट हेल्पिंग हर. मतलब मुझे भी बनाना आता है बट मैं सिंगल हैंडेडली आज तक कभी इसको ट्राई नहीं किया है बट श्योरली आई हैव लर्नड फ्रॉम हर. तो ये देखिए कितने अच्छे तरीके से शी इज़ एक्चुअली प्रिपेयरिंग द डो एंड ऑल्सो शी हैज़ प्रिपेयर्ड द अंदर का जो फीलिंग है एंड या दीज आर जस्ट यम. एंड लुक एट द वेदर गाइज. आज सुबह से हो रहा है बारिश. Hey guys, so today is 3rd of January and you can see the weather is crazy outside. It's raining cats and dogs. अचानक से ऐसे बारिश चालू हो गया यू नो फ्रॉम अर्ली मॉर्निंग. तो आज मेरा कुछ शूटिंग का प्लान था. आई वॉन्टेड टू यू नो विजिट फ्यू प्लेसेज एंड दैट वॉज फॉर अनदर ब्लॉग. नहीं हो पाया फॉर ऑब्वियस रीजन्स फॉर दिस वेदर बट nevertheless I am very excited because aaj main milne wali hu mere kuch school friends ke saath. So those are my friends from
माई नर्सरी. तो इतने मतलब दिनों बाद हम लोग मिल रहे हैं. इस बीच कोलकाता तो आना हुआ बट ड्यू टू यू नो अनअवॉइडेबल सर्कमस्टेंसेज एंड बाकी कामों के अंदर मैं इतना ज़्यादा बिजी हो जाती थी कि बिल्कुल ही टाइम नहीं हुआ मिलने के लिए. लेकिन आज हम लोगों ने एक्चुअली ठान लिया है कि चाहे वेदर खराब हो चाहे जो भी हो आज तो मिलना ही है. सो वी आर मीटिंग ओवर लंच टूडे एंड आई एम जस्ट वेरी एक्साइटेड. आई वॉन्ट टू शेयर एवरीथिंग विथ यू. अभी मैं कैब बुक करूंगी. आज मैं उबर लेके जा रही हूँ एंड शौभिक अभी दूसरे काम में वो बिजी है तो ही वोंट बी एबल टू अकंपनी मी. तो मैं आज अकेली जा रही हूँ. सो या यू कैन सी द वेदर. इट्स रेनिंग हेवीली. पता नहीं ये कब खत्म होगा. बहुत ही डिप्रेसिंग लगता है. बट अभी मैंने ब्रेकफास्ट वगैरह कर लिया है. ब्रेकफास्ट में हमने पूरी सब्जी ये सब खाया एंड अभी तो पेट फुल है. बट आई एम प्रीटी मच श्योर जब हम लोग लंच के लिए जाएंगे तो ऑब्वियसली भूख लग जाएगी. तो वी आर गोइंग टू अ बंगाली प्लेस. तो अभी कैब बुक कर लेती हूँ एंड जल्द से जल्द निकलती हूँ क्योंकि आई कांट वेट टू मीट देम. बचपन के दोस्तों के साथ मिलने का एक अलग ही मज़ा है. आई मीन नोबडी नोज यू बेटर देन दे डू. एंड ये जो एपिसोड है ये अलग से मैं शेयर करूँगी इन कोलकाता फूड ब्लॉग विच इज़ कमिंग वेरी सून. तो हम लोग कहाँ गए, हम लोग क्या खा रहे थे एंड हाउ वॉज द एक्सपीरियंस, एवरी थिंग विल बी कवर्ड इन दैट ब्लॉग. सो डू मेक श्योर दैट यू वॉच दैट ब्लॉग विच इज़ कमिंग नेक्स्ट. एंड आफ्टर लंच आई विजिटेड माई पेरेंट्स एंड सॉरी मैंने कुछ शूट नहीं किया क्योंकि बहुत दिन बाद हम लोग मिले थे तो बिल्कुल बिजी हो गए थे बातें बातें करने में तो बिल्कुल याद नहीं रहा. एंड दिस इज सम स्वीट आई गॉट फ्रॉम विकाराम विच इज राइट नेक्स्ट टू द एंट्रेंस ऑफ सिटी सेंटर 1. तो जो लोग सॉल्ट लेक से है उनको पता ही होगा दिस इज अ वेरी फेमस जॉइंट फॉर स्वीट एंड सेवरी फूड. वापस आने के टाइम माई मेट शौभिक एंड वी डिसाइडेड आप लोगों को थोड़ा कोलकाता की रिक्शा की जो सफर है वो करवाते हैं. Hey guys, आज पूरे दिन हम लोगों ने शूट किया है एंड पता नहीं आप लोगों को पता चल रहा है नहीं. तो अभी हम लोग रिक्शा में वापस आ रहे हैं घर. कोलकाता में ऐसे रिक्शा बहुत ही कॉमन है. पीपल प्रेफर टू गो बाई रिक्शा. तो अभी हम लोग घर वापस आ रहे हैं एंड वी थॉट ऑफ टेकिंग अ रिक्शा इंस्टेड ऑफ ऑटो. तो How are you feeling? कितने दिन बाद तुम you are traveling by रिक्शा? Maybe around after 8 to 9 years. Okay, so हाँ, so for me also like after 8 to 9 years we are traveling in रिक्शा and बहुत अच्छा लग रहा है. Am I living in a fantasy? Or is this for real? Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. Someone like me, yeah. I don't know what you see. Okay, so I am back.
पूरे दिन के बाद मेरा हालत ऐसे हो चुकी है, तो थोड़ा बहुत स्वीट वगैरह ये सब मैंने खरीदा था. एंड आई वेंट टू सॉल्ट लेक टू मीट माई पेरेंट्स एंड नाउ आई केम बैक. सॉरी आई कुड नॉट शूट एनीथिंग. तो अभी मैं पहुंच चुकी हूँ घर. टुमारो वी आर लीविंग इन द मॉर्निंग, सो बैग वगैरह ये सब भी पैक करना है मुझे. पता नहीं मैं कब करूँगी ये सब. अभी जाके बैग पैक करना है. बट इट फील्स सो गुड व्हेन आई मेट माय फ्रेंड्स. मतलब कांट एक्सप्रेस इन वर्ड्स. आई मेट देम आई थिंक आफ्टर 5 years. आई रियलाइज दैट लेट. I was thinking maybe 2 years or something, but actually it was 5 years that I didn't meet them, and yeah, it was a very happy moment for me. So yeah, that's all for now. अभी मैं जाके bag वगैरह pack करूँगी. कल सुबह ही निकलना है हम लोगों को. I'll end the vlog here, and if you like this vlog, then do give it a big thumbs up. I hope you enjoyed it. If you enjoyed, then please subscribe to my channel and leave a comment in the comment section, which will actually increase my motivation. And stay tuned. I'll see you next time with another interesting vlog. Bye bye till then. You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name.